गुड मॉर्निंग। ये सुबह का मंडी आए हैं। ये रोड क्रॉस करना पड़ेगा, इसी रोड पा रहे हैं सुबह मंडी। ये जो है पुलिस लोग रोड करके रोड क्रॉस करके ये जो है सुबह मंडी लगता है यहाँ। बहुत बड़ा मंडी है सब्जियों का, फलों का। सभी फल का मंडी लगता है यहाँ। और कर ले रोड ये सब है, ये महादेव का भैया। बाकी सब हमारी सब वीडियो जुला पे आ देंगे, आगे बहुत अच्छा ब्लॉग लाएंगे। और जहाँ कहीं भी घूमने ले जाएंगे वहाँ आपको दिखाएंगे, घुमाएंगे आपको भी। भाई ऐसे तो नहीं घुमा सकते, लेकिन दिखा तो सकते हैं जहाँ जाएंगे घूमने। बस आप लोग हमारे वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो प्लीज़ पूरा देखें। जो यहाँ सब्जी भी लगता है, रोजाना मार्केट है रोड किनारे। वीडियो आ रहा है तो हम यहाँ जाएंगे, वहाँ हुसैनाबाद लखनऊ के हुसैनाबाद जहाँ भूल-भुलैया है वहाँ पे काम है हमारा। भूल-भुलैया घुमाएंगे आपको, कभी टाइम निकालेंगे। टाइम निकालने से पहले हम बताएंगे आपको कि यहाँ कब जा रहे हैं भूल-भुलैया। भूल-भुलैया घूमने में पैसा लगता है, लेकिन कोई बात नहीं है, देख लेंगे। लेकिन आप लोग को दिखाएंगे हम भूल-भुलैया में क्या करेंगे। आइए हम घुमा दें, मंडी के अंदर घुमाएंगे आज। हाँ आज घुमा दें। देखिए कितना लंबा है ये। बहुत भीड़ है, बहुत भीड़ लगती है इसीलिए पालक लगा हुआ है। अदरक की भरा हुआ ट्रक है ये। अभी रमजान का टाइम चल रहा है, नींबू बहुत महंगा मिल रहा है। नींबू तो काफ़ी नहीं रही है सब्जी बाहर निकल रहे हैं भाई। काम पे लेट हुए, काम पे भी लेट हो जाएगा, फिर वहाँ ठेकेदार में चिल्लाएगा, इसलिए बाहर निकल रहे हैं। अभी पैसा बैठता है, माइक लेंगे तो फिर फ्रेश सुनाएगा आपको, मूवी बोलेंगे आपको फ्रेश सुनाएगा। माइक लिए नहीं है तो माइक ले लेंगे तब सुनाएगा फ्रेश, ऐसा नहीं है। बाकी दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है। बाय बाय, लाइक जरूर करना भाई।